बिल्कुल। गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, इन दिस वेरी इंपॉर्टेंट लेक्चर ऑफ बेसिक्स एंड फंडामेंटल्स ऑफ मैथमेटिक्स, लास्ट लेक्चर में हम रेशियो एंड प्रोपोर्शन के बारे में डिस्कस कर रहे थे स्टूडेंट्स। उसके बाद में हमने रूल्स ऑफ इनइक्वालिटीज, वेव कर्व मेथड डिस्कस की। नाउ टुडे वी आर गोइंग टू डिस्कस अबाउट द बेसिक सम बेसिक पॉइंट्स एलसीएम एंड एचसीएफ। The next point is LCM and HCF. Now we are going to discuss about the LCM and HCF. HCF is the greatest common factor between any two or more numbers or algebraic expression. Dear student, LCHCF. What do you mean by HCF? Is the highest common factor
greatest common divisor. We call it as GCD. Next, LCM. LCM is the least common multiple. LCM is the lowest common multiple of two or more numbers. LCM is the LCM is the least common multiple of two or more numbers. Or algebraic expressions. LCM is the lowest common multiple of two or more numbers or algebraic expressions. LCM is the lowest common multiple of two or more numbers or algebraic expressions. The product of LCM and HCF of two numbers is equal to product of that numbers. Product of HCF and LCM of two numbers or expressions is equal to product of the numbers. Is equal to product of the numbers. D. LCM of A by B, P by Q, L upon M is equals to LCM of LAPM, LCM of APL upon HCF of BQM. LCM of APL upon HCF of BQM. This is about the LCM of fractions. Token photodial. कैम स्कैनर पे कैम स्कैन सीयर स्टूडेंट्स एलसीएम ऑफ ए बाय बी पी बाय अपॉन क्यू एल अपॉन एम इक्वल्स टू एलसीएम ऑफ ए पी एल न्यूमरेटर एचसीएफ ऑफ बी क्यू एम डिनोमिनेटर. नेक्स्ट है फैक्टराइजेशन.
Number one, you are well known about this a square minus b square equals to a plus b into a minus b. If a square minus b square equal to 1, then a plus b equals to 1 upon a minus b. A square minus b square की वैल्यू 1 होती है तो a plus b equals to 1 upon a minus b. For example, sec theta minus tan theta equals to वन अपॉन सेक थीटा प्लस टेन थीटा. क्योंकि इसको न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर को सेक थीटा प्लस टेन थीटा से आप मल्टीप्लाई करेंगे तो न्यूमरेटर आएगा सेक स्क्वायर थीटा माइनस टेन स्क्वायर थीटा, उसकी वैल्यू वन आएगी. डिनोमिनेटर आएगा सेक थीटा प्लस टेन थीटा. और रूट थ्री प्लस रूट टू इक्वल्स टू वन अपॉन रूट थ्री माइनस रूट टू. क्योंकि इसका थ्री माइनस टू वन आता है. अगर न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर में इसको रूट थ्री माइनस रूट थ्री रूट टू से मल्टीप्लाई करते तो न्यूमरेटर वन आएगा और डिनोमिनेटर रूट थ्री माइनस रूट टू आएगा. नंबर टू, ए प्लस बी होल क्यूब इक्वल्स टू ए क्यूब प्लस बी क्यूब थ्री टाइम्स ए बी प्लस ए इन ए थ्री टाइम्स ए बी इंटू ए प्लस बी. थर्ड है ए माइनस बी होल क्यूब इक्वल्स टू ए क्यूब माइनस बी क्यूब माइनस थ्री ए बी इंटू ए माइनस बी. थैंक यू. थैंक यू. मोबाइल पे ले लीजिए. नंबर फोर, ए क्यूब प्लस ए क्यूब माइनस ए क्यूब प्लस बी क्यूब इक्वल्स टू ए प्लस बी इन वन ब्रैकेट ए स्क्वायर माइनस ए बी प्लस बी स्क्वायर इन सेकंड ब्रैकेट विच इक्वल टू ए प्लस बी होल क्यूब माइनस 3ab into a plus b. Number 5, a cube minus b cube equals to a minus b in one bracket a square plus ab plus b square in another bracket which is equals to a minus b whole cube plus 3ab into a minus b. Number 6, a cube plus b cube plus c cube minus 3abc equals to a plus b plus c into a square plus b square plus c square minus ab minus bc minus ca which equals to half of a plus b plus c a minus b whole square b minus c whole square
c minus a whole square. A plus b plus c whole square equals to a square plus b square plus c square twice ab twice bc twice ca. A plus b plus c whole cube equals to a cube plus b cube plus c cube. 3 times a plus b into b plus c into c plus e. A fourth plus a square plus 1 is equals to a square plus 1 whole square minus a square, that is 1 plus a plus a square in one bracket, 1 minus a plus a square in another bracket. This is about the factorization. Now, next one, the cyclic factor. What is meant by cyclic factor? Cyclic factors. If an expression remains same after replacing B, A by B, B by C, C by A, then it is called cyclic expression, and its factors are called cyclic factors. If an expression remains same after replacing A by B, B by C, C by A, then it is called a cyclic expression. For example, A into B minus C plus B into C minus A plus C into A minus B. A into B minus C plus B into C minus A plus C into A minus B. These are known as cyclic factors. Next, एक important है intervals. ये बहुत ही important है interval. जैसे हम movie देखने जाते हैं, वहां पे एक interval होता है movie के भी इसमें break. तो इसमें भी कुछ intervals होते हैं mathematics में. Yeah. इंटरवल्स आर सबसेट्स ऑफ सेट ऑफ रियल नंबर्स. ये जो मैथमेटिक्स में अलजेब्रा में इंटरवल्स नाम के एक कंसेप्ट है, बहुत ही इंटरेस्टिंग है. रिसर्च में तो बहुत इसका काम है. हायर मैथमेटिक्स रिसर्च स्पेस एस्ट्रोनॉमी, इसमें इंटरवल्स का बहुत सारा काफी महत्व है. कैलकुलस ब्रांच ऑफ मैथमेटिक्स इंटरवल्स. Basically, all intervals are subsets of R. If there are two numbers A, B belongs to set of real numbers, A is less than B, then we can define four intervals. Basically, एक interval के चार types होते हैं. First, intervals are basically subsets of R.
intervals are basically subsets of R. If there are two numbers, A comma B belongs to set of real numbers such that A is less than B, we can define four types of intervals. The infinite intervals are defined as number 1, a open interval a comma infinity is the set of all x such that x is greater than a. number 2, isko main define karunga aur ek bar, सेमी क्लोज्ड, ये जो स्क्वायर होता है उसको क्लोज्ड कहते हैं और जो कर्व ब्रैकेट होता है उसको ओपन इंटरवल कहते हैं. सेमी क्लोज्ड इंटरवल ए कॉमा इनफिनिटी इक्वल्स टू सेट ऑफ ऑल एक्स सच दैट एक्स ग्रेटर देन इक्वल टू ए. ओपन इंटरवल माइनस इनफिनिटी कॉमा बी is the set of all x such that x is less than b. Semi open is the set of all x such that x is less than or equal to b. Or fifth wala hai, ये इंटरवल क्या है मैं आपको थोड़ा सा बताता हूं. यहाँ पे ये बेसिक एक एग्जांपल लेकर आपको मैं एक आइडिया क्लियर करवाना चाहता हूं. ये क्लोज्ड इंटरवल है 1.5, ये ओपन इंटरवल है 1.5, ये सेमी क्लोज्ड है 1.5 और ये सेमी ओपन है 1.5. मीन्स एक्स
belongs to closed interval 1.5, पहला देखो कि x से मेंबर है closed interval 1.5 का, तो x की वैल्यू क्या होती है 1, 2, 3, 4, 5 में से कौन सी भी हो सकती है। x belongs to closed interval, square bracket को हम कॉल करते हैं closed interval 1.5, तो x की वैल्यू 1, 2, 3, 4, 5 है। x belongs to open interval, this is called as open interval 1.5, तो x equals to क्या होगा 2, 3, 4 होगा। means ओपन इंटरवल और क्लोज्ड इंटरवल में ये फर्क है कि क्लोज्ड इंटरवल में बाउंड्री पॉइंट्स इंक्लूड होते हैं। तो पहले इंटरवल के बाउंड्री पॉइंट्स क्या है, 1 और 5, ये बाउंड्री पॉइंट्स है, तो वो क्लोज्ड इंटरवल में इंक्लूड होते हैं। ओपन इंटरवल 1.5 मीन्स इसमें बाउंड्री पॉइंट्स इंक्लूड नहीं होते हैं, ओनली 2, 3, 4 इंक्लूड होते हैं। अभी देखो x belongs to semi closed, इधर क्लोज है इधर ओपन है, तो x की वैल्यू 1, 2, 3, 4 जिस एंड पे ओपन है उसका बाउंड्री पॉइंट इंक्लूड नहीं होता है, जिस एंड पे क्लोज्ड इंटरवल है उसका बाउंड्री पॉइंट इंक्लूड होता है। अभी x belongs to पहले ओपन है बाद में क्लोज्ड है, तो इसको सेमी ओपन कहेंगे हम। तो ये x इज इक्वल्स टू वैल्यूज होती है 2, 3, 4, 5। दिस इज अबाउट द इंटरवल, दिस इज अबाउट द इंटरवल, क्लोज्ड इंटरवल, ओपन इंटरवल, सेमी क्लोज्ड इंटरवल, सेमी ओपन इंटरवल। क्लोज्ड इंटरवल में बाउंड्री पॉइंट्स इंक्लूड होते हैं, ओपन इंटरवल में बाउंड्री पॉइंट्स एक्सक्लूड होते हैं। एक्सक्लूड मीन्स नॉट इंक्लूड। दिस इज अबाउट द इंटरवल्स। और ये जो इंटरवल मैंने पहले यहां पे लिखे थे, दिस इज डिफाइन ऑन रियल नंबर, सेट ऑफ रियल नंबर। ए कॉमा इंफिनिटी है तो इसमें एक्स की जो वैल्यू होती है ए से ग्रेटर होती है, क्योंकि ये तो इसमें आएगा ही नहीं, क्योंकि ये जो है एक्सक्लूड होगा, क्योंकि वो ओपन इंटरवल का बाउंड्री पॉइंट है। इसमें सेमी क्लोज्ड है, लेफ्ट को क्लोज है राइट को ओपन है, सेमी क्लोज्ड कहेंगे इसको। तो x इसमें दिस आर द ऑल x, x इज ग्रेटर देन और इक्वल टू x, a और a से बड़ा हो सकता है, a भी हो सकता है। यहाँ पे माइनस इंफिनिटी कॉमा b, x ये b है जो ग्रेटेस्ट पॉइंट है इसमें से, इंटरनल में से। माइनस इंफिनिटी सबसे छोटा वाला पॉइंट है, तो एक्स की जो वैल्यू है लेस देन बी हो सकती है। दिस इज सेमी ओपन, सेमी ओपन इंटरवल, इसमें एक्स इज लेस देन ओपन इंटरवल माइनस इंफिनिटी कॉमा इंफिनिटी। दिस इज द सेट ऑफ रियल नंबर्स। सी हियर स्टूडेंट्स, ओपन इंटरवल माइनस इंफिनिटी कॉमा प्लस इंफिनिटी इज इक्वल टू सेट ऑफ रियल नंबर्स आर। दिस इज अबाउट द बेसिक्स एंड फंडामेंटल्स ऑफ मैथमेटिक्स। इसमें आप नेक्स्ट पॉइंट है लॉगरिथम, यू ऑल वेल नोन अबाउट द लॉगरिथम। लॉगरिथम का आपका अलग से चैप्टर चल रहा है, आई थिंक मैथमेटिक्स का जो
यशवंत सर का लेक्चर होता है। नेक्स्ट कंसेप्ट है सेट्स। सेट इज द बेसिक कंसेप्ट ऑफ मैथमेटिक्स। सेट्स, रिलेशंस, फंक्शंस, दीज आर द फाउंडेशंस ऑफ ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शंस। स्कूल में आपने बेसिक ट्रिग्नोमेट्री डिस्कस किए, दैट इज ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियोज। अब यहां पर हम ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शंस के बारे में डिस्कस करने वाले हैं। इनफाइनाइट एंगल के लिए थीटा इक्वल्स टू इंफिनिटी, नॉट फाइनाइट, तो उसके लिए सबसे इंपॉर्टेंट जो पॉइंट है वो है सेट्स। सर, इज देयर नेटवर्क इशू? सीयर स्टूडेंट्स, अभी सेट्स के बारे में डिस्कस करने जा रहे हैं। यू ऑल वेल नोन अबाउट इट, अ कलेक्शन ऑफ वेल डिफाइंड ऑब्जेक्ट्स इज कॉल्ड सेट। सेट की डेफिनेशन क्या है? अ कलेक्शन ऑफ वेल डिफाइंड ऑब्जेक्ट्स। द ऑब्जेक्ट्स इन अ सेट इज कॉल्ड एलिमेंट ऑफ मेंबर। सेट में जो ऑब्जेक्ट्स होते हैं उसे एलिमेंट और मेंबर कहते हैं। सेट आर जनरली डिनोटेड बाय कैपिटल लेटर्स। एलिमेंट्स ऑफ द सेट्स आर डिनोटेड बाय स्मॉल लेटर्स। A collection of